एक ऐसा ट्रैक्टर न्यूलैंड कंपनी का 3630 4x4 जिसमें कंपनी ने 4 टायर दिए थे, उसके मालिक ने उसमें फिर 6 टायर लगाए। मज़ा नहीं आया, फिर 8 टायर लगा दिए, लेकिन फिर भी तसल्ली नहीं हुई। अब लग गए पूरे 10 टायर। 10 टायरों में उस ट्रैक्टर की लुक कैसी आ रही है इसी वीडियो में दिखाऊंगा, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। ये है भाई अपने ट्रैक्टर की फाइनल खतरनाक लुक, जिसमें 10 टायर लगे हैं अपने बुलडोजर ट्रैक्टर में।